भाई चरा इसे बोलते हैं। सप्ताह में 7 दिन होता है। तो हम बोले कि महिला भाई के कि बाबू 2 दिन तुम रखो, ठीक है। 2 दिन हम रखेंगे और 2 दिन छोटका भाई रखेंगे। अच्छा 6 दिन, 7वां दिन इसको आराम करना। तो चलिए शुरू करते हैं। भाई इंसानियत अभी भी बची है। हाँ भाई आराम भी जरूरी है। 7वां दिन पिताजी के पास भेज दो। हैप्पी फैमिली। पिताजी के बारे में भी कुछ सोचो बेटा। संडे को छुट्टी होती है। सही है भाई। सही पकड़े हैं। फॉलो कर लो यार।